हमारे घर में कभी कोई बीमार होता है ना, तो उसको दवाइयाँ नहीं, ये यम्मी इम्यूनिटी सिरप देते हैं, जो बच्चों को भी बहुत पसंद आता है। चेंजिंग वेदर में सबसे ज़्यादा दुखी हैं हम माएँ, क्योंकि बच्चे ही नहीं सभी घर के लोग फीवर, कफ और फ्लू में पड़े हुए हैं। और हमें पता है कि एंटीबायोटिक्स और हेवी डोजेस कितनी हार्मफुल होती है हमारी बॉडी के लिए। तो चलो आज अपनी नानी के खजाने में से एक और इम्यूनिटी सिरप की रेसिपी आप सबसे शेयर करूँगी। इस सिरप को बिल्कुल हल्के में मत लेना, ये क्रोसिन से भी बढ़िया काम करता है। सबसे पहले तो अपने लिए सेव कर लो ताकि आप बीमार ना पड़ो, और फिर उन सभी माओ से शेयर कर दो जिनके बच्चे बेचारे बीमार पड़ रहे हैं। एक ऑरेंज का क्राउन कट करके उसको सिम पे चढ़ा दो, फिर जब उसका जूस फॉर्म हो जाए उसमें ऐड करो चुटकी भर काली मिर्च, थोड़ी सी हल्दी, 1 टीस्पून हनी, और फिर उसी क्राउन से उसको ढक दो जब तक थोड़ा सा बॉईल ना हो जाए। अब इसको कूल डाउन होने दो, सारे इंग्रेडिएंट्स इसके जूस में अच्छे से मिक्स होने दो। कोई भी आपके घर में बीमार पड़े उसको हर 1.5 घंटे बाद 2 चम्मच ये पिला दो। कसम से कह रही हूँ, मुझे दुआएं देते हुए नहीं थकोगे।